तो हेलो और स्वागत है आप सभी का। अगर आप पेंड्रा मरवाही से हैं तो ये वीडियो है आपके लिए। ये वीडियो भाई नेचर कैंप का है, जिसे गगनई नेचर कैंप जामवंत माड़ा। ये भाई नेचर कैंप का माहौल देख सकते हो। यहाँ भाई अंदर जाने के लिए लगती है टिकट, प्लस शराब वगैरह सख्त मना ही है। तो हम जा रहे हैं अपने दोस्तों के साथ नेचर कैंप। रोम रोम भाई। तो हम जा रहे हैं भाई टिकट के लिए। टिकट घर का ये है वीडियो। खुलने का समय दिया भाई, यहाँ पहिया 50। देख सकते भाई माहौल। मैं अपने मित्र भालू से मिला रहा हूँ। रूम रूम भाइयों।